तेलंगाना के महकमा मौसमियात ने रियासत में आइंदा 3 दिनों तक गरज चमक और तेज हवाओं के साथ बारिश की पेशकयासी की है। महकमा ने कहा है कि 13 अक्टूबर तक रियासत के मुख्तलिफ अजला में बारिश हो सकती है। इसके अलावा कुछ अजला के लिए महकमा की जानिब से येलो अलर्ट जारी किया गया है। माहिर मौसमियात टी बालाजी ने पेशकयासी की है कि भदादे, कोत्तागुडम, खम्मम, महबूबाबाद और मुलगू अजला में हफ्ते की दोपहर से बारिशों का सिलसिला शुरू हो सकता है। महकमा मौसमियात ने शहर हैदराबाद के मौसम के ताल्लुक से इशारा दिया है कि यहाँ मौसम तकरीबन खुश्क रह सकता है। शहर में पीर तक किसी बारिश के इम्कानात नहीं पाए जाते, ताहम सुबह के औकात में कोहर हो सकता है और मुताले कुछ हद तक अबर आलूद रह सकता है। महकमा मौसमियात की जानिब से अवाम को मशवरा दिया गया है कि वो मौसमी हालात से बाखबर रहते हुए एहतियात से काम लें।